हेलो गाइस, व्हाई डू वी यॉन? हमें बासी क्यों आती है? अब अक्सर लोग ये सोचते हैं कि हमें बासी आती है, हम सुस्ती हो जाती है। नहीं, साइंटिस्ट का ये बिलीव है कि जब हमें बासी आती है, हम यॉन लेते हैं, तो इट्स रेगुलेट आवर ब्रेन टेम्परेचर। ये हमारे ब्रेन टेम्परेचर को हाई कर देती है, क्योंकि जैसे हम बासी लेते हैं तो हम अपना माउथ ओपन करते हैं, तो ऑक्सीजन ज़्यादा से ज़्यादा इंटर होती है हमारे माउथ के अंदर, ठीक है। और फिर वो ब्लड फ्लो को इंक्रीज कर देती है। सो यॉन जो है वो हैव टू स्टे अलर्ट, वो हेल्प करती है हमें अलर्ट रहने के लिए। तो क्या आपको ये वीडियो देखते वक्त जॉन आई?